दोस्तों, क्या आपने कभी ये सोचा है कि अगर बाई चांस ट्रेन के ड्राइवर को नींद आ जाए तो ट्रेन का क्या होगा? क्या ट्रेन का एक्सीडेंट हो जाएगा? अगर नहीं तो क्या होगा? इसे जानने के लिए आपको यह जानना जरूरी है कि ट्रेन के इंजन में एक विजुअलेंस कंट्रोल नाम की डिवाइस लगी होती है, जो ये कंट्रोल करता है कि अगर ट्रेन ड्राइवर ने 1 मिनट के अंदर ना ही स्पीड बदली हो, ना ही ब्रेक लगाया हो, ना ही हॉर्न बजाया हो, तो यह डिवाइस 72 सेकंड के अंदर ट्रेन ड्राइवर को एक ऑडियो अलर्ट देता है, जिसे ड्राइवर को बंद करना होता है। वहीं अगर ट्रेन ड्राइवर ने इसे नहीं बंद किया तो ट्रेन में ऑटोमेटिक ब्रेक लगना चालू हो जाएगा और ट्रेन 1 किलोमीटर के अंदर रुक जाएगा। ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।